वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं फिरोज सैफी और आप देख रहे हैं एफएस मैकेनिक। गाइस, ये है जुपिटर। इसमें हम टाइम मशीन डालते हैं बिना क्लच खोले। ठीक है, ये है गाइस इसकी टाइमिंग चेन। और गाइस, ये है इसका टाइम चेन काटने का पुलर। ठीक है गाइस, हम आपको टाइम मशीन काट के दिखाते हैं और डाल के दिखाते हैं। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। गाइस, ये है इसकी जर्मन टाइमिंग चेन। गाइस, चलिए आपको वीडियो करते हैं स्टार्ट। गाइस, आप इस टाइम को यहाँ लगाएंगे ऐसे, यहाँ दिखाओ भाई। गाइस, इसको हम करते हैं, टाइम मशीन काटते हैं इसके। गाइस, इसको हम पुल से पुश कर लेंगे, अंदर हमारा रोलर चले गया। ये देखिए गाइस, हम वापस इसको खोलते हैं। ये देखिए गाइस, अब हम इसका याला बुश निकाल देते हैं। गाइस, हमने इसके याला बुश निकाल दिया है। अब हम आपसे टाइम मशीन पुश कर देते हैं ऐसे। ये देखिए गाइस, हमने इसके टाइम चेन को रोलर अंदर कर दिया है इसका। हम आपको टाइम चेन खोल के दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमने वाली पेन निकाल दी है। हम आपको टाइम चेन दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, हमारी टाइमिंग चेन अलग हो गई है। हम नई टाइमिंग चेन डालते हैं, इसको हम ऐसे काटते हैं। ये गाइस, ये हमारी नई टाइमिंग चेन, इसको हम ऐसे काटते हैं। ठीक है गाइस, ये हमारी नई टाइमिंग चेन है, इसको हम ऐसे प्रेस कर लेंगे और गाइस इसको खोल देंगे ऐसे। ये हमारा रोलर निकल गया है। और गाइस, इसको हम बड़े कर देंगे सर। देखिए गाइस, ये हमने टाइम चेन की रोलर निकाल दिया है इसका। ये देखिए गाइस, ये हमारी टाइम चेन कट गई। अब गाइस, इसमें वापस बना देंगे। देखिए गाइस, इसको हम वापस बना देते हैं। देखिए गाइस, ये हमारे टाइमिंग चेन डाल देंगे हम ऐसे। देखिए गाइस, ये टाइम चेन हमारे आ गई है। अब आपसे हम इसको ऐसे कर देंगे निकालने के लिए। ये देखिए गाइस, ये हमारी पुरानी टाइमिंग चेन है जो कि ख़राब हो चुकी थी पूरी। अब गाइस, ये हमारी नई टाइमिंग चेन, इसको हम आपसे जोड़ेंगे। तो गाइस, लास्ट से हम इसको पुश कर देंगे ऐसे। गाइस, हो गई है। अब आपसे हम इसको टाइट कर देंगे। ये देखिए गाइस, इसको पुलर को मैं लगा देंगे आपसे ऐसे। ये लग गया हमारा पुलर। अब गाइस, हम आपसे इसको इसके साथ थ्रोट का टाइट कर देंगे। ये गाइस, इसको हम फिर टाइट कर लगा देंगे, बुश हमारा टाइट हो जाएगा। ये देखिए गाइस, हमारी टाइम मशीन वापस पैक हो गई है। ये देखिए गाइस, हमारी टाइम मशीन वापस पैक हो गई है। ये देखिए गाइस, हमारी टाइम मशीन पूरी पैक हो गई है। गाइस, ये है इसकी पुरानी टाइमिंग चेन। गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करना। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना। जब तक जय हिंद।